हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे से होंगे। तो दोस्तों आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आया हूँ और क्या चीज़ है वो आपको टाइटल और थंबनेल लेकर समझ में आ ही गया होगा। तो गाइज मैं फिर भी आपको बता दूं कि आज का वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है। तो गाइज अभी देख सकते हैं हमारे हाथ में एक ब्लूटूथ स्पीकर है जो कि कुछ इस प्रकार का है। ये आप देख सकते हैं, ये लंबा वाला स्पीकर है। तो दोस्तों इसका मैं आगे का सीन कुछ इस प्रकार का, जैसा कि देख सकते हैं इसमें मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे दो स्पीकर इसके अंदर में रहता है। और पीछे की साइड में आपको दिखा दूँ तो पीछे का कुछ इस प्रकार का सीन है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एक ऑन ऑफ स्विच है, यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है। एक माइक्रो यहाँ पे चार्जिंग है जो कि 3500 चार्जिंग बोलते हैं। और यहाँ एक SD कार्ड, मेमोरी कार्ड जो बोलते हैं वहाँ यहाँ पे लगा सकते हैं। और यहाँ पे पेन ड्राइव, USB यहाँ पे लगा सकते हैं। और यहाँ पे एक ऑक्स केबल का यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों कुल मिलाकर इधर में यही है। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम चलिए इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है, इसमें एक स्पीकर यहाँ पे इसका साउंड दे रहा है और एक स्पीकर यहाँ पे नहीं बज रहा है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आता कहाँ से है वो मैं आपको बताऊंगा और रिपेयर करने का भी आपको यहाँ पे तरीका बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से ऐसा अगर प्रॉब्लम आए तो रिपेयर कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले इसको ओपन करना होगा। ओपन आपको किस प्रकार से करना है वो मैं आपको बता दूं। कितने लोगों को पता ही नहीं होता है कि इसको ओपन कैसे करना है। जैसा कि पीछे की साइड में आपको एक भी स्क्रू देखने को नहीं मिलेगा, मतलब तो इसको मतलब कितने लोग को पता ही नहीं रहता तो वो ओपन नहीं कर पाते या इसको तोड़ के निकालते हैं। तो मैं आपको बताऊँगा इसको स्टेप बाय स्टेप कि इसको ओपन कैसे किया जाता है। तो चलिए हम फटाफट बताते हैं इसको ओपन करने का तरीका। दोस्तों यहाँ पे जैसा कि ऊपर की ओर आपको जाली मिलेगा एक, जो कि कुछ इस प्रकार का है। तो ये जाली को ओपन करना होगा। तो इसको ओपन करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ से जैसा कि एक पतला आपके पास में अगर ओपनर होगा तो कर लीजिएगा, नहीं तो यहाँ पे देखिए इस साइड से ऐसे ऐसे कर कर साइड से इसको ओपन कीजिएगा। तो ये जाली देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर करने के बाद ये जाली निकल गया। जाली निकलने के बाद दोस्तों इसके अंदर में एक देख सकते हैं फोम यहाँ पे है। तो इसको हम इस साइड में रखते हैं और उसके बाद में दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं एक स्पीकर यहाँ पे और एक स्पीकर इस साइड में है। तो दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पे दो स्पीकर आपको देखने को मिल जाएगा और एक LED बल्ब यहाँ पे है, ठीक है। तो LED स्टिक यहाँ पे जो कि इसमें लाइट का काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ और देखने को मिल जाएगा, स्क्रू देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा स्क्रू यहाँ पे लगा हुआ है। तो इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद ही ये ओपन होगा, अगर ऐसे नहीं कीजिएगा तो ये टूट जाएगा। तो चलिए इसको ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा, एक स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए। तो मेरे पास में एक स्क्रू ड्राइवर है। तो चलिए मैं स्क्रू ड्राइवर आपको दिखाता हूँ और उसके बाद उससे ओपन करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये मेरे पास में एक स्क्रू ड्राइवर जो कि मोबाइल का इसका स्क्रू वगैरह इसके मदद से आसानी से खुल जाता है। चलिए हम फटाफट इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए सिंपली इसको ऐसे करना होगा। चलिए ओपन करके फिर हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों ये आसानी से ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आपको इसके अंदर में कुछ इस प्रकार का सीन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका मेन बोर्ड यही है जो कि ब्लूटूथ मॉड्यूल है। यहाँ पे एक आपको लिथियम बैटरी जो कि 18650, यहाँ पे दो स्पीकर आपको मिल जाएगा जो कि इसके पीछे आपको वाट वगैरह लिखा रहता है। तो यहाँ पे मैं आपको वो भी दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं, तो यहाँ पे आपको 5 वाट का स्पीकर यहाँ पे आपको देखने को मिला। दोस्तों यहाँ पे देखिए इसमें जो प्रॉब्लम है, इसका वायर ही छूटा हुआ है। तो यहाँ पे साफ प्रॉब्लम पहले ही यहाँ पे ये मेरे पास भी रिपेयर के लिए आया। तो यहाँ पे इसका जो है ना, वो इसका एक स्पीकर का वायर ही छूटा हुआ है। तो आपको क्या करना होगा, वायर को आपको इसको कनेक्शन करके फिर हम देखते हैं क्या ये साउंड दे रहा है या नहीं दे रहा है दोनों स्पीकर। तो चलिए हम फटाफट इसको हम सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसको हम यहाँ पे जोड़ते हैं। उसके बाद फिर हम आपको इसका साउंड चेक करके दिखाते हैं क्या ये दोनों स्पीकर में साउंड दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो चलिए हम फटाफट इसको हम पहले तो दोस्तों इसको आसानी से आप यहाँ पे इसका ये रहता है, वहाँ पे आप इसको आसानी से आप सोल्डिंग कर लीजिएगा। सोल्डिंग करने के बाद फिर हम आपको चेक करके दिखाते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे ये अच्छा तरीक़ा से सोल्डिंग हो गया है। तो चलिए अब इसको ओपन करके ब्लूटूथ को अब देखते हैं क्या ये साउंड आया या नहीं आया। तो दोस्तों यहाँ पे इसमें साउंड आ गया है। तो मैं आपको फिर से ऑन ऑफ करके दिखा देता हूँ। तो इसको थोड़ा सा ऑफ करते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं कि क्या इसमें साउंड आया या नहीं आया। तो थोड़ा सा मैं इस पर पतला सा कोई कागज़ वगैरह रख लेता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इसमें साउंड आया कि नहीं। तो दिखाते हैं यहाँ पे देखिए, और चलिए इसको ओपन करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे ये वाइब्रेट करेगा। तो देखिए तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ये वाइब्रेट किया। तो कुछ इसी प्रकार से आपको स्टेप बाय स्टेप देख लेना होगा कि कहीं वायर वगैरह छूटा हुआ तो नहीं है। लेकिन यहाँ पे मुझे जो प्रॉब्लम दिखने को मिला इसका वायर ही छूटा हुआ था। और एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि कितने लोग खोलते हैं और देखिए यहाँ पे वायर कटा हुआ है। तो यहाँ पे इसके देखिए यहाँ पे साइड से दिया रहता है। मैं थोड़ा करीब से आपको दिखा दूँ, यहाँ से इसको वायर के इस साइड करने का स्पीकर का, लेकिन ऊपर में आ जाएगा तो फिर आपका वायर भी कट सकता है। तो कभी भी आप खोलिए तो ये देख लीजिएगा कि वायर का मतलब किस जगह से ले जाना है, वहाँ पे आपको दिया रहता है वायर ले जाने के। तो आई होप मेरी वीडियो से आपको कुछ सीख मिला है, कुछ जानकारी मिला है। तो आपको क्या करना है, एक लाइक, एक कमेंट, अगर मेरे चैनल पहले आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक के लिए बाय।